ये पट्टी चेस्ट से संबंधित लगभग सभी रोगों में जैसे तेज व पुरानी खांसी, निमोनिया, फेफड़ों का एचमा अर्थात टीबी आदि में लाभकारी सिद्ध होती है। इस पट्टी को लगाने से छाती में दीर्घकाल से जमा हुआ कफ ढीला होकर उखड़ने लगता है, जिससे ये पुरानी से पुरानी खांसी और दमा की स्थिति में काफ़ी लाभकारी सिद्ध होती है। छाती की गीली पट्टी लगाने के लिए एक मोटा सूती वस्त्र लेना चाहिए जिसकी चौड़ाई छाती की चौड़ाई के बराबर हो तथा लंबाई इतनी होनी चाहिए कि वो छाती में इर्द गिर्द लपेटी जा सके। इस पट्टी को ठंडे जल से भिगोकर फिर निचोड़कर पूरी छाती पर पसलियों को ढकते हुए थोड़ा नीचे तक उसे 3-4 तह करके लपेटा जाता है। इसके बाद एक ऊनी कपड़ा इसके ऊपर लपेट दिया जाता है। इस पट्टी को इसी अवस्था में 1 घंटे से 4 घंटे आवश्यकता अनुसार रखा जा सकता है। आगे हम इस पट्टी को किस प्रकार से लपेटना है इसका एक डेमो देंगे। इस पट्टी का प्रयोग करते समय रोगी की स्थिति का भी ध्यान रखना चाहिए। यदि रोगी सामान्य हो तो इस पट्टी का प्रयोग सीधे किया जा सकता है, परंतु यदि रोगी अत्यंत दुर्बल हो तो पट्टी लगाने से पहले उसके हृदय को बचाकर अन्य स्थान पर गर्म जल से हल्की सेंक देनी चाहिए या फिर पट्टी लगाने में ठंडे जल के बजाय गुनगुने जल का प्रयोग करना चाहिए। ऐसा करने से रोगी को ठंड लगने का खतरा नहीं रहता है। ये पट्टी अन्य दशाओं जैसे फेफड़ों से रक्त गिरने तथा कैविटी भरने में भी उपयोगी है। रक्त गिरने की दशा में इस पट्टी का प्रयोग अधिक समय तक नहीं करना चाहिए, परंतु कैविटी होने के दशा में इस पट्टी का प्रयोग अधिक समय तक किया जाना चाहिए। तो आइए चलते हैं और देखते हैं किस तरह से चेस्ट पैक को लगाना चाहिए। इस पट्टी को हमने सूती पट्टी को पानी में भिगोया हुआ है और इस पट्टी को पानी बिल्कुल बाहर निकाल देंगे। जैसे अन्य पट्टियों का पानी हमने निचोड़ा हुआ था उस तरह से इस पट्टी को भी केवल इसमें गीलापन रह जाएगा, बाकी पूरा पानी पट्टी से बाहर आ जाए। तो गर्मियों में तो विभिन्न अंगों पर इन पट्टियों का प्रयोग सीधे किया जा सकता है, लेकिन सर्दियों की स्थिति में जिस अंग पर पट्टी का प्रयोग किया जाए वहाँ पे पहले हथेली से रगड़कर गर्म कर लिया जाए या किसी गर्म पानी की थैली में गर्म पानी भर के और कुछ मिनट वहाँ पे गर्म सेंक दे दी जाए। उसके बाद पट्टी को लपेटा जाए, वो ज़्यादा लाभकारी होगा। तो ये पट्टी हमने चेस्ट की पट्टी लपेट ली। हमेशा यहाँ से ही शुरू करेंगे, जिधर से बांधने के लिए रस्सी लगाई गई है उधर से ही इसको रोल करेंगे और दोनों सिरों को इस तरह से पकड़ के इसे आप आसानी से रोल कर सकते हैं। गीली पट्टी को भी, वैसे गीले कपड़े को रोल करना मुश्किल होता है, लेकिन आप देख सकते हैं कि कितनी आसानी से ये पट्टी रोल होती जा रही है। इस पट्टी को रोल कर लिया है पूरी तरह। अब हम चेस्ट पैक देंगे। तो पहले चेस्ट के ऊपर इस तरह से जैसे पेट के ऊपर लपेट लगाई थी, ये रोल बाहर की ओर रहना चाहिए। इस तरह ऐसे नहीं लगाएंगे, ऐसे अगर लगाएंगे तो आप रोल को घुमा नहीं पाएंगे, इसलिए हमेशा रोल को पलटकर बाहर की ओर रखना है और पट्टी को पहले सिरे को इस तरह से चेस्ट के ऊपर लगा के और आर्म पिट के नीचे से पूरी पट्टी को घुमाते हुए एक लपेटा इस तरह से लगा देंगे। अब इसके ऊपर दूसरा, अगर पट्टी लंबी है तो आप दूसरा लपेटा भी लगा सकते हैं, दूसरी लेयर भी लगा सकते हैं। और अगर पट्टी उतनी लंबी नहीं है तो आप इसे पीछे हो जाइए, पीछे से लाके और इस कंधे के ऊपर से घुमा लेंगे। ये सिरा आ गया। अब फिर इसको पीछे ले जाएंगे और पीछे ले जाकर अभी पट्टी
लंबी रहनी चाहिए चेस्ट के लिए। अगर पट्टी उतनी लंबी नहीं है तो ये हमारे पास दूसरी पट्टी है गीली, तो या तो चेस्ट के लिए इतनी लंबी पट्टी बनाई जाए कि वो कम से कम 2 लेयर सामने से लिपट जाए और फिर अंग्रेजी के 8 की तरह दोनों कंधों के ऊपर से लपेटी जा सके, और नहीं तो 2 पट्टियों को इस प्रकार से रखना पड़ेगा। और एक पट्टी जो ये लिपट गई थी इसको हमने बांध दिया। अब ऊपर से ये फेफड़े ढकने चाहिए, तो एक लेयर तो हमने ये घुमा रखी है, अब दूसरी लेयर घुमानी है। तो इस पट्टी को यहाँ पर रखेंगे इस तरह से, और कंधे के ऊपर से ले जाके और दूसरी तरफ से लाकर इस तरह से ये लपेट देंगे। तो ये गले को ढकते हुए, पूरे छाती को ढकते हुए और पीछे से फेफड़ों को ढकते हुए ये पूरी पट्टी लिपट गई है। अब ये गीली पट्टी है, इसके ऊपर से ऊनी पट्टी जो ये हमारे हाथ में है इसको लपेटना शुरू करेंगे। ठीक इसी तरह से लपेटेंगे ताकि नीचे वाली गीली पट्टी पूरी तरह से ढक जाए। एक लपेटा लगाने के बाद कंधे के ऊपर से ले लीजिए, फिर एक लपेटा लगाइए, पीछे तक ले जाइए और पीछे से कंधे के ऊपर से लाके इस तरह से, पट्टी छोटी पड़ रही है तो इसको दूसरी पट्टी को भी हमने प्रयोग कर लिया है। ये चेस्ट पैक लग गया। अब इसे लगाने के बाद आप चल फिर सकते हैं।